अक्सर आपने लोगों को या फिर अपने आप को ही देखा होगा कि सफर के दौरान या पढ़ते वक्त या फिर कुछ और करते वक्त जमाई आती है, मतलब कि जिसको इंग्लिश में यौन कहते हैं। पर कभी इसे समझने की कोशिश की है कि जमाई आती क्यों है और आने से क्या होता है। चलो वीडियो को लाइक करके इसके पीछे की साइंस को समझो। देखो, जमाई आने के पीछे कुछ कारण है। एक तो जब थकान महसूस होती है तो रिलैक्स होने के लिए जमाई आती है। दूसरा सबसे बड़ा कारण है कि ऑक्सीजन की कमी, मतलब जब ब्लड में ऑक्सीजन की कमी होती है तो जमाई आती है। तो ऑक्सीजन मुंह के जरिए ज्यादा क्वांटिटी में जाती है और ऑक्सीजन की पूर्ति करती है। और कभी भी जमाई आती है तो इसको रोकना नहीं चाहिए। हाथ से या मुंह बंद करके रोकने की कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। और एक बात पता है कि जमाई सिर्फ हम इंसानों को ही नहीं बल्कि जानवरों को भी आती है। शेर, मछली, बिल्ली, कछुआ, पक्षियों को भी आती है।